जी अस्सलाम वालेकुम व्हाट्सअप कैसे हैं ब्लॉग। आज मैं फिर से आ चुका हूँ और नए ब्लॉग में। आज हम आपका वेलकम करते हैं जुनैद J8 चैनल पर। आपका खुश आमदीद। आज आप सोच रहे होंगे कौन सा गेम दिखाने वाले हैं। आज हम दिखाने वाले हैं एक टोल्टो। ये बहुत ही मस्त गेम है, बहुत मस्त चल रहा है। इसका रिव्यू सब कुछ दिखाएंगे आपको, कैसा है, कैसा चलेगा, मज़े का है क्या नहीं है, सब कुछ दिखाएंगे गाइस। ऑन होने दें सिर्फ। गाइस देख सकते हैं ऑन तो हो चुका है। देखिए ऑन हो चुका। देखिए गाड़ियाँ बहुत हैं, हम तो सिंपल गाड़ियाँ चलाते हैं। ट्रक है, ट्रक है। हमने बुक किया, हमारे पास ट्रक था, वही चला रहे थे। ट्रक अभी गुम हो गया। ये देख सकते हैं पोस्ट गाड़ी, पोर्सा, ये BMW। ठीक है, शेर भी बैठा अंदर। ये ट्रैक्टर आ गया, ये भी ट्रैक्टर आ गया। ये वाला ट्रैक्टर चलाते हैं गाइस। पहले तो अपने को ट्रैक्टर के डाउनलोड करना पड़ेगा ट्रैक्टर, बल्कि अपना ट्रैक्टर चलाते हैं पहले तो अपना। सबसे नीचे भी एक गाड़ी है, मज़े की दुनिया गाइस। देखना पड़ रहा है, मज़े की नहीं है गाइस। ट्रैक्टर चलाते हैं। ये देखिए यार, Life is unpredictable. उधर मैच आ गई है। इसको आप प्ले करके आपको खेल कर दिखाते हैं। गाइस हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें, जल्दी जाकर पहले सब्सक्राइब का बटन दबाएं। ये देख सकते हैं ऑन हो चुका है गेम। गाइस देखें गेम ऑन हो चुका है।
ये मत हो सकते हैं। अब आपको वहीं जाकर मिलेंगे। नहीं अभी आपको पूरे बताते आप भी गाइस जल्दी से सब्सक्राइब करें, किसी को बटन दिख रहा है जल्दी से जाकर बटन पे किसी स्पीड में जा रहा है, इसको हम कॉफी भी पिलाएंगे। अभी हम कॉफी पिलाएंगे, थक जाएगा तो कुछ स्पीड में जा रहा है, फुल स्पीड है भाई, अब भी चल के चेक करके बताऊँ तो मस्त जल्दी से जाकर डाउनलोड करके बताऊँ मस्त समझ गए हैं क्रिकेट भाग रही है। तो जिनमें बहुत सारे फंक्शन दिखाते कुएं से बाहर निकलते हैं तो ये तो अन्य सारी कुर्सी आई कुर्सी बच्चे ये स्माइली फेस ये बोल ऐसे बहुत सारे हैं। अच्छा गेम है, आप भी डाउनलोड करें, आप भी खेल कर बताएं कैसा है गेम। तब तक के लिए अल्लाह। तब तक और एक और खास बात है, ये नेट पे चलता है, नेटवर्क चाहिए होता है। अब अपने मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।